वेलकम टू इज इंटरनेट। आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपनी वीडियो की जो बैकग्राउंड वॉइसेस होती हैं उनको कम कर सकते हैं या कुछ केसेस में बिल्कुल भी ख़त्म कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है यूट्यूबर्स का कि जब भी वो वीडियो अपलोड करते हैं तो उसमें ऑडियो क्वालिटी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है। उसकी वजह यही है कि उसके अंदर बैकग्राउंड नॉइज़ होती है। वो बैकग्राउंड नॉइज़ आपके ही घर से आ रही होती है, कहीं बाहर से आ रही होती है, जिसको आपको निकालना पड़ता है अपनी ऑडियो को साफ रखने के लिए। तो आज मैं उसी का आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आप लोग वो कर सकते हैं। तो चलिए लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले आप लोग अपने ब्राउज़र में जाएं। उसके बाद आप लोगों को एक फ्री प्रोग्राम, एक फ्री सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा जिसके नाम है ऑडेसिटी। ये आपने पहले भी सुना होगा कि ऑडेसिटी से नॉइज़ रिमूव हो सकती है, लेकिन मैं आपको आज ज़्यादा क्लियर ट्यूटोरियल बताऊंगा जिसके अंदर आप कुछ केसेस में बिल्कुल भी म्यूट कर सकते हैं वॉल्यूम को। कि मतलब है कि बिल्कुल अगर आपको कोई चीज़ तंग कर रही है बीच में आपके ऑडियो को, उसको बिल्कुल ख़त्म भी कर सकते हैं। और कुछ और भी चीज़ें बताऊंगा जिससे आप अपनी वो ऑडियो को और अच्छा कर सकते हैं, मतलब कंप्रेशन वगैरह, जिससे आपकी आवाज़ ज़्यादा क्लियर लोगों तक जाए। तो चलें, सबसे पहले आप गूगल पर जाएं और यहाँ पर लिखें ऑडेसिटी। सिंपली ऑडेसिटी पर क्लिक करें, फर्स्ट ऑप्शन आपके पास आ जाएगी audacity-team.org। इस पर क्लिक करके आप लोग इसका लेटेस्ट वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री सॉफ्टवेयर है, आपको किसी भी पैसों की लगाने की ज़रूरत नहीं है और आपका काम भी हो जाएगा। ये इस तरह यहाँ पर आप देखें क्विक लिंक में विंडोज़ डाउनलोड पर अगर आप क्लिक करेंगे तो आपको एक पेज के ऊपर ले जाएगा, वहाँ वहाँ से आके आप आराम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैंने इसको डाउनलोड करके रखा हुआ है, यहाँ से भी देखें ऑप्शन है, विंडोज़ के ऊपर क्लिक करके आप कर सकते हैं। उसके बाद आप लोग अपने प्रोग्राम को ओपन कर लें, जिस तरह मैंने पहले से ही इसके अंदर एक रिकॉर्डिंग करके रखी हुई है। इस रिकॉर्डिंग को सबसे पहले हम लोग जूम कर लेते हैं थोड़ा सा, ताकि थोड़ा क्लियर हो जाए। ये देखें, ये इतनी कुछ रिकॉर्डिंग है। सबसे पहले हम इसको सुन लेते हैं। आप लोग यहाँ से इस रेड बटन के ऊपर क्लिक कर कर रिकॉर्ड कर सकते हैं किसी, आप जो भी माइक्रोफोन यूज़ कर रहे हैं उसको। मैंने जिस तरह ये वाला हाई टेक वाला यूज़ कर रहा हूँ, इसको क्लिक किया। आप लोग इस बटन को क्लिक करके अपने किसी भी माइक्रोफोन से रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब हम सुनते हैं। हेलो एंड वेलकम टू इज इंटरनेट। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को, तो बस इतनी कुछ ही ये ऑडियो है। अब हम लोग इसकी नॉइज़ को ऐसे रिड्यूस कर सकते हैं कि जैसे आप बीच में छोटे छोटे पोर्शंस देख रहे हैं खाली, जिस तरह अब ये थोड़ा सा आपने चूज़ कर लिया, इसी तरह जो आपको लगता है पोर्शन थोड़ा डिस्टरबेंस क्रिएट कर रहा है उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद इफ़ेक्ट में जाएं। इफ़ेक्ट में जाने के बाद नॉइज़ रिडक्शन पर क्लिक करें और किसी भी सेटिंग को मत छेड़ें, बस सिंपली गेट नॉइज़ प्रोफाइल पर क्लिक कर दें। ये हो गया। उसके बाद कंट्रोल ए दबाएं। इससे आपकी पूरा जो ऑडियो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। आप लोग ड्रैग करके माउस से भी इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद वापस आप लोग नॉइस रिडक्शन पर जाएं और इस दफ़ा ओके पर क्लिक करना है, सिंपली ओके। बस। अब आपने अगर नोटिस किया हो तो जो वेव्स हैं वो मज़ीद छोटी हो गई हैं। ये इसी वजह से हुई है कि नॉइस रिडक्शन हुई। अब हम इसको एक दफ़ा सुनते हैं। हेलो एंड वेलकम टू इज इंटरनेट। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को, देखें काफ़ी नॉइस कम हो गई है। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ जो शायद आपको कहीं और से ना पता चले। देखें एक मिनट, ये क्या है इंटरनेट। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को, अच्छा फॉर एग्जांपल अगर आपने कोई स्पेसिफिक पोर्शन है, जिस तरह ये छोटा सा पोर्शन है, अब ये आपका रिड्यूस नहीं हो रहा है लेकिन आपने इसको करना है रिड्यूस, तो आप लोग कैसे करेंगे? आप लोग करेंगे ये, इसको सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद जनरेट पर जाएंगे। नहीं, पहले आप लोग येलो बटन को क्लिक करें, उसके बाद इस पोर्शन को सिलेक्ट करें, जनरेट पर जाएं और सिंपली साइलेंस पर क्लिक करें। इसके बाद ओके कर दें। ये देखें यहाँ से ये वेव ही गायब हो गई है। अब आप लोग अगर इसको सुने, आपको सुनाई ना, आज की वीडियो में मैं आप लोगों सुनाई ही। इसी तरह आप छोटे छोटे पोर्शन, ये इस तरह का पोर्शन, ये छोटा सा, फिर बीच में ये छोटा सा पोर्शन, अगर आपको लग रहा है डिस्टरबेंस क्रिएट कर रहा है तो उसको क्लिक करके उसको भी म्यूट कर सकते हैं। अब हम अपनी ऑडियो के साथ थोड़े और एक्सपेरिमेंट भी कर सकते, अगर आप करना चाहें तो। वैसे तो आपका ऑडियो बिल्कुल तैयार है, किसी भी छेड़छाड़ की ज़रूरत नहीं, लेकिन फिर भी अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो इफ़ेक्ट में जाकर
सिंपली नॉर्मलाइज पर क्लिक कर दें बस। हेलो एंड वेलकम टू इज इंटरनेट। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को, आपने नोट किया होगा आपकी वॉल्यूम काफ़ी क्लियर और ऊंची हो गई है, इसलिए ये इफेक्ट बहुत ही कामदेह है। इसको आप काफ़ी जगहों पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने यूट्यूब वीडियो बनानी है और उसमें कुछ बोलना है तो ये इसका होना लाजमी है, थोड़ी आवाज़ का क्लियर होना। उसके बाद आप लोग और भी कुछ चीज़ें हैं, लेकिन वो अगर आप करेंगे तो आपकी आवाज़ बहुत आर्टिफिशियल हो जाएगी और यूट्यूबर्स के लिए वो सही नहीं है। तो इतना ही काफ़ी है। उसके बाद आप लोग, अगर आपको आपकी ऑडियो होगी है सारी कुछ एडिट, उसके बाद फाइल पर क्लिक करें और एक्सपोर्ट सिलेक्टेड ऑडियो पर क्लिक करें, यानी एक्सपोर्ट ऑडियो पे सिंपली क्लिक करें। अब देखिए मैंने ये सेव एज टाइप MP3 फाइल की हुई है, लेकिन जब आप इस प्रोग्राम को डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर MP3 की आपको ऑप्शन नहीं आएगी। आपको इसके लिए एक्सटेंशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जो कि ये लोग खुद देंगे। यहाँ पर लिखा होगा कि डाउनलोड MP3 एक्सटेंशन, उस पर आप क्लिक करेंगे, आपको उसकी साइट पर लेके जाएगा ऑडेसिटी की। वहाँ से आपको लिंक मिल जाएगा, वो आप डाउनलोड करेंगे और इसका जो फोल्डर आपने प्रोग्राम फाइल्स के अंदर बनाया हुआ होगा दिस PC के अंदर जाकर, आप अपनी सी डिस्क के अंदर जाकर जो भी आपने पोर्शन बनाया, सी डिस्क ड्राइव के अंदर जाकर, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर जाकर ऑडेसिटी का जो फोल्डर होगा उसमें उस वाली फाइल को आपने कॉपी करना है। ये आपको सुनने में थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा, लेकिन ये कुछ भी नहीं है। क्या करना है, सिंपली डाउनलोड फाइल, प्रोग्राम फाइल्स के अंदर उसको कॉपी कर देना है और जब आप दोबारा अपने ऑडियो को एक्सपोर्ट करेंगे तो सीधा आपको MP3 में डाउनलोड करने की ऑप्शन आ जाएगी। अब MP3 इसलिए अच्छा है क्योंकि बहुत छोटा साइज होता है, आपको तंग नहीं होंगे आप लोग इसको डाउनलोड एक्सपोर्ट करने। उसके बाद आप जो भी नाम करके सेव पर क्लिक करेंगे तो हो जाएगा। तो इतना ही था आज का ट्यूटोरियल। होपफुली आज का ट्यूटोरियल आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड प्लीज सब्सक्राइब टू माई चैनल।